Okay, welcome class to another session on disaster management class. And today I'll be talking about, I'll be crash coursing you around the two topics today about risk assessment and risk perception and risk communication. And so before I'll just revisit some basic concepts behind risk. So before I begin, anyone who wants to tell me a definition of risk, what do you think risk is? Like, agar main kehta hoon ki aap, you are a risky person, or you are, what do you mean? What does it mean by that? Anyone? Aapke liye risk kya hai? Kisi aur ke liye risk kya hai? How do you define risk? Agar main risk ka word aapke liye kya define karta hai? Definition of uski. Yes, Samad? सर कोई भी वो चीज जिसके अंदर कोई हैजर्ड कॉज करने का पोटेंशियल हो या जो वल्नरेबिलिटी क्या उसके प्रोबेबिलिटी हो जिसके अंदर चले वो तो आपके लिए डिजास्टर के पॉइंट ऑफ व्यू है. मैं वैसे भी बात करता हूं कि आपके ख्याल में रिस्क अगर क्या है तो आप क्या उससे क्या मुराद लेते हैं. यस रिदर सर रिस्क यही है कि लाइक कि आप कितने द प्रोबेबिलिटी है कि आप जो वो डेंजर जोन में हो किसी डिजास्टर से. Okay. किसी हार्म से ओके किसी चीज से. सो बेसिकली आप यू आर बेसिकली सेविंग योरसेल्फ फ्रॉम हार्म, उसके लिए आप उसको रिस्क कंसीडर करते हैं. एनीवन एल्स? यस मरियम. सर फ्रेजिलिटी कितना फ्रेजाइल है. ओके फ्रेजिलिटी ठीक है आपके लिए समथिंग कितना फ्रेजाइल है एट रिस्क है ठीक है. हमजा सर कोई भी ऐसी बात कोई भी ऐसी चीज या कोई भी ऐसी सिचुएशन जिसमें पढ़ने से मुझे जाती तौर पे नुकसान पहुंच सकता है ये रिस्क है. ओके सो दिस इज रिस्क. अच्छा कुछ लोग होते हैं रिस्क अवर्स. यस अरहम. सर आई थिंक ये परसेंटाइल के किस कोई पर्सन हैजर्ड से कितना इफेक्ट हो सकते हैं. ओके ओके सो बेसिकली रिस्क अगर मैं बात करूं जेनेरिकली कि व्हाट इज रिस्क फॉर यू. सो कुछ लोग रिस्क टेकर्स होते हैं कुछ लोग रिस्क अवर्स होते हैं इससे क्या मुराद है. एनीवन लाइक रिस्क बिजनेस में रिस्क ले रहे हैं जी रिस्क है इसकी प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट है अगर चल गया तो बहुत प्रॉफिट ही प्रॉफिट ना चला तो नुकसान. ओके सो एक कुछ होते हैं रिस्क टेकर्स एंड रिस्क अवर्स. इसी तरह डिजास्टर सिचुएशन में भी आपकी जो ये कंडीशंस आती हैं सम पीपल विल बी अफ्रेड ऑफ द डिजास्टर एंड सम पीपल विल नॉट बी अफ्रेड ऑफ द डिजास्टर. ओके सो हम सो डिजास्टर्स की बेसिकली दो रिस्क की दो किस्में हैं. हाउ एक्चुअल रिस्क क्या है आपका जो हमने साइंटिफिकली एक्सपर्ट्स ने साइंटिस्ट ने लेट्स से अर्थ साइंटिस्ट ने प्लानर्स ने ये रिस्क कैलकुलेट किया दैट इज एक्चुअल रिस्क सम टेक्निकल रिस्क एंड देन इज द रिस्क which people observe or see, that is called perceived risk. So there are two types of risk. So in the first lecture, I'll be covering about the technical aspect, the how to calculate, yeah, how to understand the technical side of the risk, the actual risk, jisko hum kehte hain on ground, jo exist karta hai, which is, you can say, calculated using some kind of scientific methods yeah, approach. Okay, so first is the risk assessment. Okay, so we'll revisit the risk that increasingly because hamari jo shahar hai, they are becoming very complex, they are becoming size mein bade hote ja rahe hai, density is different hai, different mechanism hai, governance system difference hai. And quite recently, because of this complexities, you don't know that what sort of risks are there outside. Ab risk kahin se na, just now let's say, no one would have imagined that COVID would shut down your cities. Okay, so out there are so many unknown risks out there and we are just at risk from them. We are not even aware ki kaun sa risk hame aa sakta hai. So ye jo uncertainty of risk hai, that plays a very vital role. Ki aapko ye nuksan pahuncha bhi sakti hai ki nahi pahuncha sakti. Ek to risk government ne calculate kar diya, aap risk mein hai, itne risk mein hai. So how do you perceive it? Okay, let me revisit some, like in the, aap jab bachpan mein aapke maa-baap kehte the, ye na karo, isna ho jayega. Isna, aapko rokte the. Toh kya tha? Ek risk ka factor tha, ki agar ye kaam karenge, toh ho sakta aapko chot lag jaye. So different precautionary measures aapko bachpan se sikhaye jaate hain. But as we grow, humari jab understandings develop hona shuru hoti hain,
कुछ चीजों को हम रिस्क लेते हैं, कुछ चीजों को रिस्क में नहीं लेते. लाइक लेट्स से आई वुड ओके इस द लेट्स से पाकिस्तान में हार्ट डिजीज डायबिटीज बहुत रिस्क ये लाइक ये हैं एग्जिस्ट करते हैं. इनसे हमें डर नहीं लगता. हम खाने अपनी डाइट्स वगैरह उतना ही खा रहे हैं लेकिन हमें पता है ये रिस्क है लेकिन हम उसको इतना परसीव नहीं करते या उसका टेक्निकली इतना नॉलेज नहीं रहता. आप में से मुझे चले ये बताएं सिगरेट कौन पीता है. लेट्स से इट्स फाइन अगर आप पीते हैं इट्स फाइन विद मी. सो ओके लेट्स से आप कुछ लोग सिगरेट भी पीते हैं ओके आपको पता है उस पर डब्बी पे भी लिखा हुआ है आपकी आपको डिफरेंट कंपनीज में बताते जाते हैं कि जी सिगरेट इज रिस्की. अगर देखें हम इसमें अर्थक्वेक से डेथ होने का चांसेस 1 in 2 million है लेकिन सिगरेट्स पीने से 1 in 200 है. ये टेक्निकल रिस्क असेसमेंट है लेकिन लोग उसको परसीव डिफरेंट तरीके से कर रहे हैं कि आपका जो हम अर्थक्वेक से ज्यादा डरते हैं सिगरेट पीने से कम डरते हैं. हालांकि सिगरेट इज मोर डेडली देन अ रैंडम अकरेंस ऑफ एन अर्थक्वेक. सो दैट इज द गैप जो जब सबसे बड़ा मसला है दुनिया में लेट से यही है कि साइंस एंड पब्लिक का जिसको हम गैप को कम करने के लिए हम जो टर्मिनोलॉजी इस्तेमाल करते होते हैं रिस्क कम्युनिकेशन. सो इसमें इसी तरह डिजास्टर्स में इस तरह ही होता है कि डिजास्टर का चांस कम होता है लेकिन हम उससे ज्यादा डरते हैं एज कंपेयर टू अदर सर्टन थिंग जहां से हमें ज्यादा चांस है डेथ होने का. सो देयर आर सम डिफरेंट इश्यूज लाइक आप रोड गाड़ी चलाते हैं उससे आपको इतना डर नहीं लगता हालांकि देयर इज अ हायर चांस कि आपकी रोड में एक्सीडेंट में लेट्स से गॉड फॉरबिड कोई इंजरी या डेथ हो जाती है तो आपको बहुत ज्यादा चांस है बनिस्बत अर्थक्वेक से या जहाज में डेथ होने का चांस क्रैश होने का. ओके सो दीज आर डिफरेंट स्टैटिस्टिक्स आउट देयर. ओके अब लाइफ में एवरीथिंग व्हेन यू आर गोइंग या पहले भी आई थिंक इन द क्लास डिस्कस कर चुके हैं कि वी आर लिविंग इन द एरिया जहां बहुत ज्यादा रिस्क है. आप सुबह गाड़ी में ऑफिस आते हैं या स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी जाते हैं आप रिस्क में. आप बिल्डिंग में बैठे हैं इस टाइम पे अपने कमरे में बैठे हैं देर इज अ रिस्क कि आपके कमरे में भी आग लग सकती है. देर इज अ रिस्क इलेक्ट्रिक शॉर्टेज हो सकती है उससे आग लग सकती है. रिस्क इज ऑलवेज देयर राइट. अब हाउ वी आर गोइंग टू टेक लाइक हाउ वी आर गोइंग टू रिस्पॉन्ड टू दैट हाउ आर गोइंग टू प्रिपेयर योर सेल्फ. ओके दैट इज बेसिकली डिजास्टर रिस्क रिडक्शन एंड रिस्क असेसमेंट. रिस्क का अवेयर होने के लिए अब आप जिस तरह आपको मैं बता रहा हूँ कमरे में बैठे हुए हैं पंखे के नीचे बैठे हुए पंखा नहीं चल रहा देर इज अ वेरी लेस चांस या रिस्क पंखा गिर सकता है नीचे. रिस्क इज देयर तो उसके लिए क्या करेंगे आप रिस्क कैसे कम कर सकते हैं या उससे पहले हमें सबसे पहले हम कहते हैं रिस्क अवेयरनेस या रिस्क असेसमेंट. सबसे पहले अपनी सराउंडिंग्स में हमें ये देखना पड़ेगा हमें कौन कौन से पोटेंशियल रिस्क हैं और वो पोटेंशियल रिस्क कितना डैमेज कॉज कर सकते हैं. That is called risk assessment. As we become more technological advanced, हम कहते हैं जी रिस्क हम के हम चांसेस कम होते जा रहे हैं हमारी जो लेट्स से डेवलपमेंट ट्रेंड्स है डेवलपमेंट इस तरीके की हो रही है कि रिस्क कम कर गया बट स्टिल रिस्क क्रिएट हो रहा है. जब डेवलपमेंट कर रहे हैं एक जगह पे आपने कुछ नहीं बनाया नो चांस ऑफ डिजास्टर. आपने वो चीज बना दी है ऐसी जगह पे रेजिलिएंट बना दिया बड़े रेजिस्टेंट बना दिया बड़ी अच्छी बना दिया टेक्नोलॉजिकली एडवांस बना दिया आपने वो एरिया लेकिन आपने जब वो चीज बना दी उस एरिया में तो आपने रिस्क क्रिएट कर दिया. Maybe वो inclined towards zero हो लेकिन still there is a chance of risk. So development जिस मर्जी तरह की आप करें you are creating risk. Urban planning में भी यही है आप flood prone से दूर बनाएंगे आप किसी और risk के ऊपर हो जाएंगे. Let's say आप flood से दूर बना रहे हैं तो मे बी आपका आप drought की तरफ जा सकते हैं earthquake prone area में जा सकते हैं. So basically I'm just trying to say is that whenever you're trying to develop something एक लैंड के ऊपर आपने अनप्लान्ड है कुछ भी नहीं बना हुआ लेट्स से कुछ भी नहीं एग्जिस्ट कर रहा जीरो रिस्क बिकॉज हैजर्ड जितना मर्जी हो वल्नरेबिलिटी वहां जीरो है टू चीज एग्जिस्ट ही नहीं करती रिस्क जीरो हो गया. लेकिन आपने क्रिएट कर दी उसकी इतनी अच्छी डेवलपमेंट कर दी यानी कि कैपेसिटीज इतनी अच्छी कर दी लेकिन रिस्क जीरो कभी नहीं हो सकता. रिस्क कम हो सकता है लेकिन जीरो कभी नहीं हो सकता. तो दैट इज बैक यू कैन से फ्लिप साइड ऑफ डेवलपमेंट. ओके back so there are different definitions different studies risk ko different tarike se leti hain different studies like for example risk is very common in business and economics risk management risk evaluation project risk construction management mein
आपके हेल्थ स्टडीज में रिस्क असेसमेंट्स, साइकोलॉजी में रिस्क असेसमेंट, आपकी साइबर सिक्योरिटी में रिस्क, रिस्क इज बेसिकली समथिंग जहां आप वो चीज एग्जिस्ट कर रही है जो वल्नरेबल है, दैट इज बेसिकली रिस्क. सो हैजर्ड का जितना चांस होगा उतना रिस्क ज्यादा होगा, वी हैव डिस्कस ऑलरेडी. सो जब डिजास्टर्स आते हैं एंड इंक्रीजिंगली वी डोंट नो द हैजर्ड वैल्यूज, किस तरीके के डायनामिक्स होंगे इस हैजर्ड, इस डिजास्टर के क्या इम्पैक्ट्स हो सकते हैं, हमारी वल्नरेबिलिटीज कितनी बन चुकी हैं, कैपेसिटी कितनी है कितनी है, वो डिजास्टर आएगा तो पता चलेगा. लेकिन जो कम्प्लेक्सिटीज इतना ज्यादा है जब एग्जिस्ट करने लग जाती है एक एरिया में, तो रिस्क कैलकुलेशन उतनी मुश्किल हो जाती है. रिस्क की अंडरस्टैंडिंग या उसकी रिस्क की मिनिमाइजेशन या रिडक्शन, इट बिकम्स ट्रबलसम. सो व्हाट वी डू, वेयर वी लुक, वेयर वी लिव डिटरमिन्स आवर रिस्क. ओके, सो डिपेंडिंग अपॉन यू कैन से इट वेरीज फ्रॉम इंडिविजुअल्स टू कम्युनिटीज टू रीजन्स. So there are different definitions of risks, disaster risk. UN and DRR, now UN DRR, it was UNSDRR before. The potential disaster is defined as losses in life, health status, livelihood, services. Another definition is hazard occurring and probability of occurring, creating a loss. And then another very good definition, I would say, a natural hazard is confined to disaster only when it affects a vulnerable population without proper mitigation systems like lack of capacity. So hazard is there, vulnerability is there, and lack of capacity that results in a disaster. So hazard conversion into a disaster. So it varies among individuals, communities, and regions. And primarily, it is dynamic because vulnerability is changing daily. We have discussed in vulnerability assessment that it is very multidimensional thing. So similarly, because that is a multidimensional thing, it will ultimately affect your risk. So vulnerabilities change over time, they change over space. So what happens ultimately, because vulnerability is a very core part of a disaster risk, risk will also be dynamic. It will also be spatially and temporally different, and primarily depending on vulnerability. Yes, discuss this. So disaster risk. So if anyone want to recall the priority areas of disaster risks, we have discussed in the DRR and climate change adaptation, these four priority areas of Sendai framework for disaster risk reduction. What is the first one? Okay, very simple one and first one. Anyone? Yes, Samantha. Sir, it was like understanding the risk. Yes, definitely. So first is understanding disaster risk. That is the most important one. Without understanding what type of disasters are out, what type of risk is out there, you cannot prepare yourself. जब तक हमें risk का पता नहीं चलेगा, हम उतना prepare नहीं कर सकते. हमें पहले identification करनी पड़ेगी कौन सा risk exist करता है, उसको acknowledge करने की जरूरत है, उसको accept करने की जरूरत है. Like अभी चले हम इसका बात करते हैं, COVID risk. आप COVID के कितने risk पे? So first हमें ये पता चलना चलेगा identification of risk, COVID है कि नहीं है. कोविड पे आप बिलीव करते हैं कोविड है कि ये साजिश है. ओके, सो आइडेंटिफिकेशन या रियलाइजेशन या अवेयरनेस या एक्सेप्टिंग ऑफ रिस्क, दैट इज रिस्क आइडेंटिफिकेशन. सो इट इज फर्स्ट पार्ट ऑफ अंडरस्टैंडिंग रिस्क. ओके, हमें पता चल गया ये रिस्क एग्जिस्ट कर रहा है. नाउ उसके डायनेमिक्स क्या है, उसकी सेवेरिटी क्या है, हैजर्ड कितना है उसका, और हम कितने वल्नरेबल हैं कि ये रिस्क अगर, ये चीज अगर होती है, ये हैजर्ड आता है, तो हमें कितना नुकसान हो सकता है, वल्नरेबिलिटी कितनी है. ओके, वल्नरेबिलिटी और मैं इसके मुताबिक क्या कैपेसिटीज बना सकता हूँ, दैट इज. तो हम इन तीनों चीजों के, हैजर्ड, वल्नरेबिलिटी, कैपेसिटी, इन सब को जो हम मिलाते हैं, वी क्रिएट, वी अंडरस्टैंड डिजास्टर रिस्क. सो अभी तक फर्स्ट प्रायोरिटी ऑफ सेंडाई फ्रेमवर्क एज पर 2015-20 इज अंडरस्टैंड रिस्क. व्हाट इज रिस्क, हमें पहले ये अवेयर होना पड़ेगा, अंडरस्टैंड करना पड़ेगा रिस्क क्या है, कितना है. ओके, देन how government systems or institutions will manage that risk, wo insurance systems karenge kya, manage risk management strategies leke aayenge jisse risk kam ho sakta hai. Then investment, like investment, look there, ye teesre part pe aa rahe hai. Albeit I would say that finance and this investment is very important for disaster risk reduction, because we say that in investment for preparedness saves around $20 in your relief and mitigation efforts. Ultimately,
it is the first priority still right now is disaster risk, understanding disaster risk. So it is primarily abhi tak jo kaam ho, research ho rahi hai, wo understand of risk pe ho rahi hai. And then last one is your then and humne risk samajh liya, systems bana liye, place mein kar diye, us pe paisa bhi laga diye. Now what? In sab ko use karte hue, now we are going to be preparing. Preparedness pe kharcha bhi hoga, governance system bhi hoga, risk ka understand kar chuke hain hum. Us tarah ka preparedness honge for response, prepared for a response. And then build back in a better, efficient, build back better. ये बड़ा यूज किया जाता है वर्ड बिल्ड बैक बेटर टू ऐसी डेवलपमेंट करें जो अब रेजिलिएंट हो जाएगी फॉर फ्यूचर हैजर्ड्स के लिए ऐसी रीडेवलपमेंट करें. लेट्स से आई वुड सजेस्ट कि अगर आपका ये अर्थक्वेक जो आया था कश्मीर अर्थक्वेक इसमें जो व्हाट यू कॉल मुजफ्फराबाद हुआ था डैमेज उसके बाद इन्होंने एक नया शहर बनाया आई डोंट नो नया मुजफ्फराबाद कह रहे हैं आई डोंट नो व्हाट इज द नेम ऑफ दैट उसकी अब दोबारा डेवलपमेंट देखें क्या हमने उस वही प्रैक्टिसेस रिकंस्ट्रक्शन में इस्तेमाल किए हैं कि हैव वी इंप्रूव्ड देम सो दैट इज अनदर कोर पार्ट ऑफ डिजास्टर प्रायोरिटी एरियाज ओके अनदर दिस इज अनदर गुड पॉइंट इज दैट अगर आपका लेवल ऑफ डेवलपमेंट लेट्स से बेहतर हो जाता है इफ यूर टेक्नोलॉजिकली एडवांस कंट्रीज आपके लाइफ लॉसेस कम हो जाते हैं लेकिन आपके इकोनॉमिक लॉसेस बढ़ जाते हैं द मोर डेवलप्ड यू आर लाइफ बच जाएंगी लेकिन इंफ्रास्ट्रक्चर डैमेजेस ज्यादा होंगे जो जितनी पुअर डेवलप या आई वुड से अंडर डेवलप या डेवलपिंग कंट्री होगी उतने लाइफ लॉसेस ज्यादा होंगे इंफ्रास्ट्रक्चर डैमेजेस कम होंगे सो दैट इज अनदर एस्टिमेशन इन द वर्ल्ड दैट मोर डेवलप यू आर लेस चांस ऑफ लॉस ऑफ डेथ लॉस ऑफ लाइफ एंड लेस हायर विल बी द इकोनॉमिक डैमेजेस इन टर्म्स ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा अगर किसी को कोई सवाल वगैरह हो तो kindly you can interrupt me and we can have a question answer at spot yes Mariam sir ये explain कर देंगे कि कोई example देके okay अब आपको development let's say development की हम कोई definition लेते हैं what is development in your opinion what is development developing किस तरह हम segregate करेंगे सर गुड क्वालिटी ऑफ लाइफ आप दे रहे हैं इंफ्रास्ट्रक्चर के थ्रू या फिर यस तो देखिए अब जितना आप डेवलप्ड होंगे आपकी क्वालिटी ऑफ लाइफ इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज बेहतर होंगी और डेवलपिंग में वो चीजें एग्जिस्ट ही नहीं करेंगी क्वालिटी ऑफ लाइफ तो जब डिजास्टर आएगा तो इंफ्रास्ट्रक्चर डैमेजेस तो होंगे नहीं इंसानों को नुकसान पहुंचेगा डायरेक्ट जबकि अगर आपकी क्वालिटी ऑफ लाइफ अच्छी है तो आपकी शायद लाइफ बच जाएगी डेवलप कंट्रीज में लेकिन आपकी जो इंफ्रास्ट्रक्चर आपने डैमेज क्वालिटी ऑफ लाइफ के लिए फैसिलिटीज प्रोवाइड की हुई है वो आपकी लेट्स से डिस्टर्ब्ड हो जाएंगे so there is an association but of course a case let's say I'm talking about one individual case usme cheez vary kar jati hai lekin holistic hum jab sabko leke ikattha leke chalte hain statistically dekhte hain overall to overall ye hame picture nazar aati hai Mariam clear hua yes sir sir except kaun si situation pe इंडिविजुअल सिचुएशन पे यानी कि एक कोई आप केस स्टडी उठाएं जी एक हाउसहोल्ड पाकिस्तान में और एक अमेरिका में उसको ज्यादा नुकसान हो गया तो एक इंडिविजुअल को उठाएं तो शायद ये चीज साबित ना हो लेकिन अगर आप पूरा कंट्री लेवल पे एनालिसिस करें तो फिर ये चीज सच होगी ओके हम करते हैं डेवलपमेंट फॉर हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट का वर्ड यूज करते हैं कि जी हम डेवलपमेंट कर रहे हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट के फॉर इनहेंसिंग क्वालिटी ऑफ लाइफ या ह्यूमन वेलबींग को बेहतर बनाना चाहते हैं लेकिन जब आप इन डेवलपमेंट करेंगे तो आप रिस्क क्रिएट कर रहे हैं अब आप पे डिपेंड करता है कि आप कितना रिस्क लेना चाहेंगे गवर्नमेंट्स कितना रिस्क लेना चाहती हैं लेट्स से आई वुड से गवर्नमेंट्स नई हाउसिंग स्कीम ये नया पाकिस्तान के अंडर नई हाउसिंग स्कीम्स बना रही है किसी एरिया में जहां उस स्कीम बना दिया और कल को डिजास्टर आ जाता है तो आपने ये एक्सेप्टेबिलिटी रिस्क लिया है कि हाउसिंग इज मोर इम्पोर्टेंट कि डिजास्टर से डिस्ट्रक्शन इज मोर इम्पोर्टेंट फॉर नाउ फॉर दैट पर्पज मे बी हाउसिंग वॉज मोर इम्पोर्टेंट फॉर यू लेकिन जब आपने वो कंस्ट्रक्शन कर दिया डेवलपमेंट कर दिया स्कीम बना ली है तो उधर चांस ऑफ अ डिजास्टर क्रिएट कर दिया आपने किसी तरह का भी डिजास्टर आ सकता है अब नाउ डिजास्टर से हम नेचुरल हैजर्ड ले रहे हैं It can be industrial disaster, it can be biological disaster, it can be, I would say,
टेररिज्म पॉइंट ऑफ व्यू से कह सकते हैं, साइबर कह सकते हैं, तो डिफरेंट टाइप ऑफ डिजास्टर रिस्क आर आउट देयर. सो इनहेरेंट रिस्क इज ऑलवेज देयर फॉर प्लानर्स. सम प्लानर्स लाइक वी हैड अ कन्वर्सेशन विद अवैस फ्रॉम ऑस्ट्रेलिया, ही वाज सेइंग दैट वी डोंट वी ट्राई टू बी ऑन द वी ट्राई टू बी न्यूट्रल, वी डोंट ऑलवेज से नो टू न्यू डेवलपमेंट. तो वो क्या कर रहे हैं, वो रिस्क से बचा रहे हैं. हम जब हमें डेवलपमेंट की जरूरत से हमें जरूरत है तो हम डेवलपमेंट कर रहे हैं और हमें हो सकता है चाहिए भी, हम सस्टेनेबल तरीके से भी कर रहे हैं. लेकिन रिमेंबर दैट व्हेन वी आर डेवलपिंग वी आर क्रिएटिंग रिस्क एज़ वेल. सो इनहेरेंट रिस्क इज ऑलरेडी देयर. क्या करेंगे आप, डेवलपमेंट आप कि सही तरीके से नहीं होगी. अनप्लान में देयर इज ऑलवेज अ इशू अर्बन प्लानिंग दैट व्हाटएवर टाइप ऑफ प्लानिंग सिस्टम प्लानिंग डिजाइन यू यूज इन हाउसिंग स्कीम, मे बी इट इज ग्रिड आयरन, मे बी इट इज कल्डीसैक, ये डिफरेंट टाइप्स ऑफ डिजाइंस हैं हाउसिंग स्कीम्स के, उसके हर एक के फायदे नुकसान हैं. सो देयर ऑलवेज ए लेवल ऑफ देयर विल बी सम लेट्स से एम्बिग्युटी इन डिजाइन दैट कैन रिजल्ट इन अ डिजास्टर. आपने वहां डेवलपमेंट किया तो आपने एनवायरमेंट को डिग्रेड किया, आपने नेशनल एनवायरमेंट को खत्म किया, आपने इकोनॉमिक इनक्वालिटी, आपने हाउसिंग स्कीम दे दिया अमीर लोग, या उन हाउसिंग स्कीम में जो प्लान हाउसिंग स्कीम्स होती है उसमें सिर्फ आमतौर पर मिडिल क्लास टू हाई इनकम क्लास रहती है, पुअर क्लास नहीं आपकी प्लान स्कीमों में नहीं रहती, तो आपने इनक्वालिटी क्रिएट कर दिया. अगर वहाँ का सिस्टम नहीं अच्छा तो उसकी मैनेजमेंट या मेंटेनेंस नहीं हुई उस स्कीम की, उसके हालात खराब हो जाएंगे, उसकी डिग्रेडेशन शुरू हो जाएगी उस स्कीम की. आई वुड से स्लम कंडीशन हो जाएंगे. सो यू हैव क्रिएटेड रिस्क फॉर देम. ओके, पॉजिटिव साइड्स भी हो सकती हैं, डिफरेंट हम दे सकते हैं, बट द पॉइंट इज अब क्या हो सकते हैं, डिफरेंट टाइप्स ऑफ डिजास्टर्स क्लाइमेट चेंज और इकोनॉमिक क्राइसिस को इम्पैक्ट कर सकता है. And that would result, then we link it to your, what you say, Sendai framework. Sendai framework, we say that understand risk, prevent future risk and reduce future risk. So what are we doing? Risk, we have to do development too. We say that risk is also less. So what are we doing? We do development like this, which capacity is more. So there is a, you can say, a feedback loop. That if you are doing something, there will also be impacts. अब क्या होता है कि किसना एग्जांपल, ओके, हमारे ब्यूरोक्रेट्स या लेट्स से पर्सन चले आई वुड से पर्सन जो काम करते हैं तो उन पे ही काम का भी इल्जाम लगता है. गवर्नमेंट सेक्टर्स में जो लोग काम ही नहीं करते, साइन नहीं करेंगे, वो कभी फंसेंगे नहीं, और जो लोग काम कर रहे हैं, साइन कर रहे हैं, डेवलपमेंट कर रहे हैं, काम चला रहे हैं, उन पे ही केसेस होंगे, राइट. सो इस तरह का भी यही डेवलपमेंट में भी है कि आपने जो डेवलपमेंट करनी करनी है तो फिर उसके नुकसानात के लिए भी रेडी रहे. तो डिजास्टर यही बताती है कि ऑफ कोर्स डेवलपमेंट करेंगे आप, इस तरीके की डेवलपमेंट करें कि पहला जितना रिस्क है रिड्यूस करें, बिल्ड बैक बेटर करें और प्रिवेंट फ्यूचर रिस्क करें. आपको क्लियर हुआ इनहेरेंट रिस्क ऑफ डेवलपमेंट? ओके, देन वी लिंक इट टू एसडीजीज. तो एसडीजीज में डायरेक्ट लिंक आता है आपका अंडरस्टैंडिंग डिजास्टर इज इन्वेस्टिंग एंड बिल्डिंग बैक बेटर. Then is your types of risks. We have discussed already, like there are two types of risk, what is actual risk and what is your perceived risk. So actual risk is based on vulnerabilities and capacities jo hum khud assess karte hain, based on hazard exposure sensitivities capacities. And perceived risk is depending on the people thinking, their experiences, their cognitive like thinking and mental abilities, and understanding how it will affect. So there are two different types. So I'll go into perceived risk in the next lecture. So right now let's stay with the risk assessment. But both types are used for risk assessment. Jo banda kehna risk assessment maine ki hai. So you have to be clear kaun si technical risk assessment ya actual risk assessment ya perceived risk assessment. So different people. So generally risk assessment jab covered use hota hai, we always assume it is to be a technical ya expert assessment. जबकि perceived risk के लिए like you always use perceived risk. Okay. So risk assessment क्या है? Risk identification, assessment, estimation कितना आएगा, उसको कैसे मैनेज किया जा सकता है, govern और management system governance के थ्रू किस तरह कम किया जा सकता है, और ये पूरी umbrella of disaster risk management आता है, जो आपका disaster risk management cycle की हम बात नहीं करते, ये उस framework में आता है कि disaster risk assessment basically identification, estimation, assessment
estimation and evaluation. Okay, evaluation, what is evaluation? Evaluation is basically when your social and political jo governments hoti hain wo usko kitna evaluate karti hain ki ye aap pe risk pe hai. Like hamare liye sabse bada is time pe kya hai risk hamari country ke liye, ya ab kya chahte hain hamari is time pe kya priority honi chahiye government ki. Anyone? COVID, sir. Okay, COVID. COVID is your priority. Okay. Anyone else? Yes, Samad. Sir, FATF वाला जो financial अग्रम दे के तो grey list में है तो ये भी एक risk है. Economic crisis भी है risk पे. अब government किसको ज़्यादा priority दे रही है? COVID को के इकोनॉमिक क्राइसिस को, दैट इज कॉल्ड रिस्क एवैल्यूएशन. गवर्नमेंट हमें इस टाइम पे साइंस कहती है कोविड इज द मोस्ट रिस्क एट रिस्क थिंग. गवर्नमेंट्स या पॉलिटिकली या कल्चरली आप क्या चीजें इसको इंपॉर्ट इसको चेंज करती है, सो इट वेरीज अ लॉट. ओके, सो देयर इज टू टाइप. एवैल्यूएशन इज बेसिकली असेसमेंट, तो आपने कर दी साइंटिफिक तरीके से. एवैल्यूएशन इज हाउ द ऑर्गेनाइजेशन इज टेकिंग अप द असेसमेंट, वो किस कुछ प्रायोरिटाइज करती है. तो जनरली अभी तो खैर चले कोविड है, उससे बैक में 20 लेट्स से आई वुड से 5-10 इयर्स बैक हमारे पास सबसे बड़ा था एनर्जी क्राइसिस का इशू हमें था, मे बी अभी भी होगा. ओके, टेररिज्म, डोमेस्टिक टेररिज्म, आई वुड से पॉवर्टी, फूड इनसिक्योरिटी लाइक दीज, या प्रोविजन ऑफ सेफ वाटर, चले लोगों को पानी पहुंचाना, साफ पानी पहुंचाना, ये जो ऐसे इश्यूज हैं, इतने क्रिटिकल इश्यूज हैं या कोर इश्यूज ऑफ डेवलपमेंट के ये इश्यूज हैं कि व्हाट हैपेंस दैट यूजुअली योर डिजास्टर रिडक्शन इनिशिएटिव्स, दे आर यूजुअली एट द बैक ऑफ द माइंड और एट द बॉटम ऑफ योर प्रायोरिटी लिस्ट. सो दैट इज व्हाई रिस्क एवैल्यूएशन इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट कि आपकी एरिया में आपने चले आप मैंने असेसमेंट कर दी इस एरिया में ये रिस्क है, क्या इस एरिया में ये जरूरत थी रिस्क असेसमेंट करने की. So that is different, comes under the ये evaluation में हम इस पर बहस कर सकते हैं. So that is again separate domain, उस पर हम नहीं जाते. We will, let's stick with the technical assessment. How we are going to be doing risk assessment? Why are we going to be doing the risk assessment? It is basically what could happen in a community if a different hazard has occurred. And if it caused damage, it will convert into a disaster. This is what we're going to be doing the risk assessment. So where it will occur, likely to occur. So kya ho gaya? Hazard ki dimension aa gayi. Damages kitne ho sakte hain? Vulnerability ki dimension aa gayi. Uske effects long term hai, short term hai. Capacity and vulnerability ke dynamics aa gaye. So this is how we calculate risk assessment. UNDP, I would say they are using this approach that first of all, they understand what is the current situation. Kaun si disaster hazard potential exist kar sakte hain. Then hazard assessment karna. Hazard assessment jisna maine aapko bhi humne seismic ki hazard ki kiya ya humne generic hazard assessment ki baatein ki hain. And depending upon your issue, your hazard assessment will be site specific and hazard specific assessment. Then how many population is exposed to it? Then it will go to vulnerability analysis. Is pe bhi humne baat ki hai. और जब वल्नरेबिलिटी एनालिसिस आ जाए तो हम लॉस्ट इंपैक्ट या डिजास्टर इंपैक्ट असेसमेंट कर सकते हैं. किन लोगों को लॉस होगा, कौन से लोग वल्नरेबल हैं. लेट्स से मैंने एक एरिया में वल्नरेबिलिटी असेसमेंट किया है और मैंने फाइंड आउट किया है कि इतनी परसेंटेज या इतना क्वार्टाइल, हमने पिछले लेक्चर में बात किया है, ये रेंज की ये एक वेरी लो का ग्रुप है या वेरी हाईली वल्नरेबल ग्रुप है. ये मैंने इस ग्रुप को आइडेंटिफाई किया है, 20% है, तो लॉस एस्टिमेट में आ जाएगा इन 20% को अब क्या क्या नुकसान हो सकता है. So that is lost impact assessment. Then we go for profiling. कि अच्छा ये हो गया, अब government को ये steps लेने चाहिए, ये evaluate करेंगे, ये important है कि ये important है. And then accordingly we formulate our disaster risk reduction plans. So this is a kind of a loose process of developing disaster risk reduction plans. ये सारी आपकी जो philosophy disaster risk reduction की है, more or less with certain ऊपर नीचे होने से इस process को follow करती है. डायमेंशंस ये हमने वल्नरेबिलिटी में भी क्योंकि डिस्कस कर चुके हैं कि उसमें शायद मल्टी हैजर्ड की हमने बात ना की हो, लेकिन वल्नरेबिलिटी की हम जब बात की थी डायनामिक्स बहुत डिफरेंट है. इट इज बेसिकली मल्टी हैजर्ड, मल्टी सेक्टोरल, बिकॉज वल्नरेबिलिटी इज लाइक दिस,
multi-level stakeholder and phase wise. So your risk will also be can be categorized into these different dimensions. How are we going to be like visualizing or doing analysis? So there are again different quantitative methods, qualitative methods out there to develop to understand a risk assessment. Yes, Alia? Sir, I wanted to ask, jo cascading disasters hote hain, they're also called multi-hazard? Nahin. आम तौर पे क्या करते हैं मल्टी हैजर्ड से मुराद है आप एक एरिया में रह रहे हैं लेट्स से आई विल गिव यू एन एग्जांपल ऑफ नॉर्दर्न एरियाज में लेते हैं वो अर्थक्वेक प्रोन भी हैं फ्लैश फ्लडिंग प्रोन भी हैं और अर्थक्वेक प्रोन भी हैं अर्थक्वेक फ्लैश फ्लड एंड लैंडस्लाइड ओके तीन तो इसको कहेंगे मल्टी हैजर्ड एक्सपोज्ड हैं तो ये मल्टी हैजर्ड असेसमेंट कर रहे हैं इन तीनों को हम कम करने के लिए हम जो काम कर रहे हैं वो है मल्टी हैजर्ड असेसमेंट कर रहे हैं और मल्टी वाले फिर हम उससे हम मल्टी रिस्क असेसमेंट कर रहे हैं अब क्या होता है कि हमने मल्टी हैजर्ड कर लिया कैस्केडिंग स्ट्रेसर वो है कि हमने उस पर हमने फोकस नहीं करना किया लेकिन दीज आर हैजर्ड्स आर देयर लाइक फॉर एग्जाम्पल डैम फेलियर और समथिंग विच यू नॉट एंटिसिपेटेड दैट इज कैस्केडिंग डिजास्टर समथिंग लाइक एपिडेमिक आ गया आपके फ्लड एरिया में पानी खड़े रहने की वजह से एपिडेमिक आ गया तो दैट इज कैस्केडिंग hazards and disasters. So multi-hazard is basically an approach to do a assessment. Cascading hazards is just linkages between different hazards. Zaruri nahi hai multi-hazard mein wo cascading effect ko dal rahe hain ya nahi dal rahe. So dono ki approach different hai. Multi-hazard istemal karte hain assessment ke liye, jabki cascading hazard mein hum just consider ke ye bhi ho sakta hai. So multi-hazard mein hamare kuch targeted hazards hote hain, main hazards hote hain. Usme hum cascading ka effect kam hi istemal karte hain. लेकिन आपकी बात ठीक है डिजास्टर रिस्क रिडक्शन का जो ओवरऑल डिजास्टर डीआरआर प्लान बनेगा उसमें कैस्केडिंग डिजास्टर को भी इंक्लूड करेंगे तो तब आपका हॉलिस्टिक या कॉम्प्रिहेंसिव डिजास्टर रिस्क मैनेजमेंट प्लान बनेगा अदरवाइज आपने फिर पूरा रिस्क आइडेंटिफिकेशन की है क्लियर था लिया यस सर ओके यस देयर आर डिफरेंट मेथड्स आउट देयर सो मैट्रिक्स क्वालिटेटिव क्वांटिटेटिव इंडेक्स बेस्ड अप्रोचेस So there are different indexes already made by the government of the, in the world, which have developed disaster risk indices for your countries. So if you open these indices, then you will know what level of Pakistan is standing. Then is your comparative risk assessment, like comparative risk matrix in which different disasters are out there. In one area, may these disasters come? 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 So in your priority, mein, most likely to occurrence कौन सा है ये hazard वाली बातें आ गई occurrence का और then what kind of damages it can cause impact okay this one relative impact so ये vulnerability वाली बातें आ गई तो जहां hazard vulnerability overlap कर रही है risk की value ज्यादा आ रही होगी so what we say that this is at most at risk this is very high risk area so this is called risk matrix hazard में ये चीज देखी थी Likely to occur and likely to cause deaths. So, जितनी आपकी likeliness ज्यादा होगी जितनी आपकी fatality ज्यादा होगी उतना government को उतना conscious होना पड़ेगा उस area में for disaster risk reduction activities. तो ये priority matrix भी इसको कई बार कहते हैं कि कुछ priority areas find out करने के लिए कि सबसे पहले इनको target करें फिर इनको करें फिर इनको करें इसका ये मतलब नहीं है जो acceptable है या tolerable है उसको हम ना छेड़ें Those are also important. लेकिन priority कौन सी होनी चाहिए जहां सबसे ज्यादा chances of occurrence And cause of damage हो सकता है सबसे पहले For example, पाकिस्तान में जब disaster 2010 का आया था तो सबसे पहले government ने vulnerability assessment की उनकी ये जो आपके districts हैं जहां 2010 का flood आया या damages हुए हैं उन्होंने वहां vulnerability assessment की वहां disaster risk reduction plans तैयार किए अभी तक अगर disaster risk reduction plans आप देखें तो मुजफ्फरगढ़ सिंध के कुछ areas southern पंजाब के कुछ areas उनके disaster risk management plan बने हुए हैं लेकिन उसके बाद 2012-13 के बाद अब आपका प्रोविंशियल लेवल पे तो डिजास्टर मैनेजमेंट प्लान बन रहा है लेकिन इंडिविजुअल लेवल पे डिस्ट्रिक्ट या लेट्स से लोकल टाउन म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन लोकल काउंसिल्स एज पर जो नया सिस्टम आ चुका है म्यूनिसिपल अथॉरिटीज वगैरह उनके लिए अपना एक प्लान होना चाहिए उस लेवल तक प्लान होना चाहिए लेकिन वो एग्जिस्ट नहीं करते सो जनरली अगेन हमने सारी बातें कर ली
So risk is equal to, risk is the function of hazard, exposure and vulnerability. Again, some people take exposure and vulnerability. Vulnerability could divide karke log capacity mein bhi lete hain. Different ways to approach it. So, purani UNDR ke mutabik, it was only a risk of hazard and vulnerability. Jabke IPCC se aaya, usne kaha ki nahi, vulnerability ke teen parts kar diye unhone. To overall, humne ek formula tayar kar liya, jisko hum ye bhi keh sakte hain, risk is equal to exposure, hazard, exposure, sensitivity and capacity. So how we're going to be interpreting is that capacity is inversely proportional to risk and directly proportional to hazard, exposure and vulnerability, yeah, sensitivity. Any question? Clear? I think you know, I'm talking about class. Okay. So then how are you going to be representing it? GIS ke through hum kar sakte hain. Hazard assessment kiya, ye aapke multi hazards aa gaye. Flood, earthquakes, landslides, rock fall, ye different hai. फिर हमने एक्सपोजर एनालिसिस किया कितनी कम्युनिटीज है कितनी रेशियोज है क्या क्या रह रही है एलिमेंट्स एट रिस्क कौन से हैं सेंसिटिविटीज सेंसिटिविटी कितनी है उन सबको मर्ज करके हमने एनालिसिस किया फार्मूला लगाया तो हमारे पास रिस्क एनालिसिस निकलेगा दिस इज अ वे ऑफ एनालाइजिंग वल्नरेबिलिटी हमने कर ली डायमेंशन वाइज सोशल वल्नरेबिलिटी एलिमेंट रिस्क भी ले तो वी कैन डू अ रिस्क एनालिसिस रिस्क असेसमेंट अनदर लाइक काइंड ऑफ हैजर्ड इनटू एक्सपोजर वल्नरेबिलिटी एंड देन we can calculate potential damages aur usko damages ko kam karne ke liye hum risk reduction karenge another is like flood jisme unhone more towards probability and or probability of causing a disaster and losses economic point of view se unhone install karne ki koshish ki to basically back end pe kaam yahi hai hazard exposure vulnerability capacities and damages wildfire risk burn probability कहाँ लग सकती हैं और गरज कहाँ हो सकती हैं लोग कहाँ रह रहे हैं एक्सपोजर कितना है देन वी कैन फाइंड आउट द वाइल्डफायर रिस्क सो कॉम्प्लेक्सिटी इज डिपेंडिंग अपॉन योर हैजर्ड आपकी हाउ टू मेजर हैजर्ड एंड वल्नरेबिलिटी दैट विल चेंज लाइक फॉर एग्जांपल मैं अगर वाइल्डफायर से बात कर रहा हूँ वाइल्डफायर पॉइंट ऑफ व्यू से वल्नरेबिलिटी सिस्टम में कर रहा हूँ तो उसके इंडिकेटर डिफरेंट होंगे मैं जो फ्लड वल्नरेबिलिटी के इंडिकेटर्स दे रहा हूँ सो डिपेंडिंग अपॉन योर हैजर्ड योर वल्नरेबिलिटी इंडिकेटर्स विल चेंज And therefore, all of your model will change. So, जब multi-hazard की या multi-risk assessment की बात करते हैं, वो model इतना complex हो जाता है कि या तो हमारे पास इतनी information नहीं होती in case of Pakistan, या हमारी इतनी computing power नहीं है अभी तक. इतना ज़्यादा risks are out there. Let's say अगर data हमारे पास list भी करता है, but there was always an error of, let's say, chance of error, and something like आप जब भी equation कोई बनाते हैं, there is always a प्रोडक्ट जिसको हम एरर का चांस बोलते हैं कि देर विल बी सम अदर फैक्टर्स जो हम इस मॉडल में इनकॉर्पोरेट नहीं कर सके द अननोन विल ऑलवेज बी देयर ओके दिस इज अनदर वे ऑफ रिप्रेजेंटिंग योर अर्थक्वेक सिनेरियो कहां बिल्डिंग एग्जिस्ट कर रही है कहां हैजर्ड आ सकता है तो कहां बिल्डिंग डैमेज हो सकती है सो दिस आल्सो हैजर्ड असेसमेंट एनी क्वेश्चन टिल नाउ Anyone? Okay. Flood risk. Yes, sir. Sir, क्या ये risk को sir just prevent किया जा सकता है या दोनों हो सकते हैं? Sorry, repeat करें. सर रिस्क को क्या प्रिवेंट किया जा सकता है या रिड्यूस किया जा सकता है ओके आई थिंक मैंने ये लिखा हुआ था मैंने शायद बात आना भूल गया मैं वी कैन नॉट प्रिवेंट इट वी कैन रिड्यूस दैट डिजास्टर होने से रोक नहीं सकते आप वी कैन प्रिवेंट इट प्रिवेंट परफेक्टली नहीं प्रिवेंट कर सकते वी कैन ओनली रिड्यूस इट तभी तो हमारी ये पूरी फिलॉसफी रिवॉल्व करती है डिजास्टर रिस्क रिडक्शन पे ये समझ सर ये कुछ स्टडीज में वो कहते हैं कि डिजास्टर रिस्क प्रिवेंशन तो उससे क्या मुराद है सर फिर क्योंकि ज्यादातर स्टडीज में वो उनका टाइटल जिस तरह के होते हैं कि डिजास्टर रिस्क प्रिवेंशन और फिर आगे केस स्टडीज वो ले लेते हैं प्रिवेंशन की जब वो बात करते हैं डिजास्टर रिस्क प्रिवेंशन तो कहते हैं ऐसे स्टेप्स लें
वो प्रिवेंशन बात करते हैं इन टर्म्स ऑफ कैपेसिटीज, कि हम ये वाले स्टेप्स लेंगे ना तो हमारी कैपेसिटीज बढ़ जाएगी, तो रिस्क को प्रिवेंट कर रहे हैं या काउंटर एक्ट कर रहे हैं. सो आप अगर इसकी वर्बल आप इसकी क्या लेट्स रैशनल डेफिनेशन के पीछे ना जाएंगे, इस वर्ड से मतलब ये मतलब है, इसका ये मीनिंग है, इस पर ना जाए, कॉन्सेप्चुअली देखें तो डिजास्टर रिस्क रिडक्शन इज द ओवरऑल पिक्चर, होलिस्टिक कॉम्प्रिहेंसिव सिस्टम या फिलोसफी विच एम्स टू रिड्यूस योर डिजास्टर रिस्क. रिस्क कभी जीरो नहीं हो सकता अनलेस हैजर्ड जीरो ना हो, तो हैजर्ड जीरो भी नहीं हो सकता मोस्ट ऑफ द टाइम, तो क्या होगा, रिस्क इज ऑलवेज देयर. अगर मे बी इस पर्टिकुलर नेचुरल हैजर्ड का जीरो हो सकता है लेकिन वहां पर कोई और हैजर्ड एग्जिस्ट कर रहा हो, तो वो क्या होगा, आपकी हैजर्ड की वैल्यू कोई ना कुछ रहेगी, स्पेशली मल्टी हैजर्ड की बात करें तो वो तो जीरो हो ही नहीं सकती. सो यस, प्रिवेंशन की जब वो बात करते हैं देन दे आर बेसिकली प्रिवेंटिव कैपेसिटीज की बात करते हैं, कि ये करेंगे ना कैपेसिटीज एनहेंस होगी, लाइक डैम बना दें, प्रिवेंट कर रहे हैं जी फ्लड आने से प्रिवेंट कर रहे हैं, लेकिन देयर इज ऑलवेज अ चांस कि आपका डैम डैम लेट्स से उसमें क्रैक्स आ सकते हैं, वो टूट सकता है बंद, सो चांस इज ऑलवेज देयर. सो प्रिवेंशन इज बेसिकली काउंटर एक्टिंग या कैपेसिटीज, बस दैट इज अ पार्ट ऑफ डिजास्टर रिस्क रिडक्शन. क्लियर समझ? Okay, sir. Thank you. Okay. Then let's talk about the study of risk assessment in Pakistan. So what you can do is that you can identify the indicators of hazard, exposure sensitivity and capacity, collect the data from the area, then compute the risk assessment. Risk is equal to hazard into vulnerability capacity, jo bhi aap formula lagayenge. And then we can define your area. So this is how we usually in indicators, what we do is aap different indicators uthaye hazard ke vulnerability ke jo humne discuss kar chuke hain pichle lectures mein. Like hazard ke humne, mujhe hazard ka koi bataye, flood hazard ke indicators bataye. Anyone? Anyone? Flood hazard indicator. Yes, Mariam? Sir, annual rainfall. Okay, annual rainfall is the one of indicator. Very good. Sir, आपकी canals की capacity. देखें अभी देखें ये hazard का नहीं है, ये अब capacity का indicator. मैं hazard का पूछ रहा हूँ, flood hazard. So conceptually हम सब थोड़ा सा clear हो जाएं. ये capacity का indicator चले जाएगा. Okay, hazard, flood hazard, flood hazard, flood hazard की बात कर रहा हूँ. आई होप के एट द एंड ऑफ दिस लेक्चर अगर मैं पेपर में फाइनल पेपर में आपसे पूछूं कि ये इंडिकेटर किस कैटेगरी में जाता है, सो आई होप यू शुड बी कॉन्सेप्चुअली क्लियर एंड वेरी स्ट्रिक्ट अबाउट दैट, कि ये हैजर्ड अगर ये इंडिकेटर आप किस वर्डिंग अगर यूज कर रहे हैं तो ये पता चल जाएगा आपकी कितनी ग्रिप है डिजास्टर रिस्क रिडक्शन पे. ओके, यस मरियम? एक और इंडिकेटर हो सकता है टाइप ऑफ जियोग्राफी, कि वो प्लेटू है या हिल है. Definitely slope जिसको हम कहते हैं, data digital elevation model DEM कहते हैं उसको technical language में. Yes, very good. Anyone else? बाकी हम सो रहे हैं, मतलब दो तीन बंदे ही मेरे साथ क्यों कर रहे हैं. Yes, anyone else? Okay. Exposure के बताएं, exposure के. Population. Yes, population density. Okay, sensitivity के vulnerability के बता दें, susceptibility या fragility. Anyone? The kind of houses they may be living in. Yeah, okay, and then capacities. Anyone? Yes, Rida. सर कैपेसिटी में जैसे ये एम्बैकमेंट और ये चीजें आ जाएंगी. अच्छा, ये आपने बात कर ली. अब देखिए हमने यस योर वेरी राइट राइट, लेकिन अभी हमने जो बातें सारी की हैं तो डिफरेंट इंडिकेटर्स की बातें की हैं, उनको एक स्केल पे लाके कैलकुलेट कैसे किया जा सकता, उसके लिए ये करते हैं इंडेक्सेस बनाते हैं. लाइक मरियम ने एक बात की थी, दो इंडिकेटर बताए थे कि एक रेनफॉल और सेकेंड व्हाट यू सेड ज्योग्राफी. ज्योग्राफी, ठीक है.
सो लेट्स एक एरिया है, उसका एक एरिया का हम बना देते हैं, इस एरिया में चार कैटेगरी बना देते हैं जी, इसकी 1000 से ऊपर मिलीमीटर सुपर बारिश है, इसकी 1000 से 500 के अंदर है, इसकी 500 से 250 लेस देन 250। और एक ये है कि इसमें हमने क्या कह दिया कि जो हाईएस्ट जहां रेनफॉल हो रही है उसको हमने वैल्यू वेट दे दिया, लेट्स से हाईएस्ट वेट दे दिया वो 4 दे दिया, स्कोर दे दिया है। इसी तरह स्लोप पे हम डैम की बात करते हैं तो स्लोप पे बात करते हैं, तो चले ज्योग्राफी में इतना आई वुड से डेप्थ की बात करते हैं, तो डेप्थ की बात करें तो हम बात कर देते हैं फ्लड हाइट की। फ्लड हाइट कितना आ सकता है इधर, कि पानी अगर आएगा तो पानी किधर जाके खड़ा होगा, कहाँ फ्लो जाएगा उसका और पानी किधर खड़ा हो जाएगा, उसकी डायरेक्शन, उसका लेट्स से बिल्डिंग को लगता है तो उसके ऊपर वेव्स उठती हैं थोड़ी सी, जिसको हम क्या कहेंगे लेटरल लोड कहते हैं, अगर जीनियस को लेटरल फोर्स लगती है जो, वो निचले वाले सिर्फ 3-4 फुट तक लगती है, उससे ऊपर नहीं लगती। तो आई डोंट नो आप में स्ट्रक्चर इंजीनियर्स कितने हैं या किसी ने कभी डिजाइनिंग की है, स्ट्रक्चर डिजाइनिंग आपने कभी फ्लड का लोड डाला अपने बिल्डिंग के बिल्डिंग डिजाइन में? बाय द वे नो सर, सिविल इंजीनियरिंग में कभी फ्लड को इस तरह लैटरल लोड को कंसीडर नहीं करते। यस, मुझे पता है बिल्डिंग कोड में भी है, जो अपडेट हो रही है ना उसमें डाल रहे हैं हम लोग। ओके, मे बी इन द नेक्स्ट 5 ईयर्स तक ये पाकिस्तान में आ जाए, लेकिन अल्टीमेटली उसके प्रॉब्लम्स ये होते हैं कि वो क्लाइमेट चेंज है, जो क्लाइमेट चेंज का हमें पता नहीं चलेगा फ्लड कितना देर आएगा, उसकी इंटेंसिटी कितनी होगी, कब आएगा, तो वो अर्थक्वेक का तो चलो आपके पास डाटा काफी है या कर सकते हैं प्रोबेबिलिटीज में बात, फ्लड ड्यू टू क्लाइमेट चेंज फ्लड की डायनामिक्स बहुत, उसमें बहुत वेरियंस आ गई है, कुछ भी नहीं कहा जा सकता कि कहाँ बारिश ज्यादा होगी कहाँ कम होगी। ओके, उसकी वजह से हम फिर ये लोड छोड़ के चले बात और टेक्निकल हो जाएगी बात। ओके, कमिंग बैक टू द टॉपिक, हम भी वो बता देते हैं कि इस एरिया में हाइट कितनी आएगी, हाइट को भी हम 4 कैटेगरीज में कर लेते हैं, 5 फुट से ऊपर, 5 से 4 फुट, 4 से 3 फुट, 2 और 2 फुट से कम। तो जो जहां 5 फुट से ज्यादा फ्लड आएगा उसको हम अगेन हाईएस्ट स्कोर दे देंगे, 4 का स्कोर दे देंगे। तो क्या करेंगे हम, इस 4 को और पिछले इंडिकेटर के 4 को ऐड करके 8 निकाल लेंगे, स्कोरिंग कर लेंगे, जिसको हम यहाँ वेट्स बोल रहे हैं। ओके, सो व्हाट वी कैन डू इट यूजिंग दैट स्कोरिंग मेथड, वी कैन एस्टिमेट एरियाज विच आर वेरी हाई फ्लड हैजर्ड लेवल। आपके पास हैजर्ड की एक वैल्यू आ गई 8। इसी तरह एक्सपोजर के भी आपके पास इंडिकेटर हैं, इसी तरह आपके पास सेंसिटिविटी के भी इंडिकेटर हैं, कैपेसिटी के भी इंडिकेटर हैं। तो आपके जब स्कोरिंग आ जाएगी तो स्कोर को आप प्लस ये सॉरी मल्टीप्लाई और डिवाइड कर सकते हैं। सो दैट इज हाउ यू कैलकुलेट योर रिस्क। क्लियर हो रहा है कि नहीं? ओके, आई ज़ूम हो रहा है अगर आपका क्वेश्चन नहीं। ओके, अगर हमारे पास सारी वैल्यूज आ जाती हैं, ओके, इसमें देखें क्वार्टाइल मेथड को यूज करते हुए हमारे पास डाटा सेट से टोटल डाटा सेट फ्रॉम एवरी सिटीज इज 70। 70 की मैंने सैंपल साइज दिए हैं, इंटरव्यूज किए हैं या डाटा कलेक्ट किया उन 70 हाउस होल्ड्स का, उन 70 घरों का, और उससे मैंने एक्सपोजर निकाल लिया, एक्सपोजर की क्वांटिफिकेशन कर ली है, उससे पता चला है दे आर 18% they are 18% highly exposed people in Rawalpindi. Risk पहले मैंने identification, exposure indicator की कर ली, सारा कुछ निकाल लिया, अब मैं निकाल रहा हूँ आपकी risk identification, उसके बाद risk के कौन सा area या कौन से household houses are most highly exposed, उससे मैंने आपकी ये सियालकोट में भी निकाल लिया, आपको मुजफ्फरगढ़ में भी निकाल लिया, sorry percentage तो ये है, sorry 31% ये है, 15% एंड 25%। दिस यानी कि मुजफ्फरगढ़ में 31% ऑफ द पीपल आर हाईली एक्सपोज्ड, 25% 10% एंड 44% आर हाईली वल्नरेबल। टोटल वल्नरेबिलिटी इनको ऐड करके से मल्टीप्लाई करने से ये आपकी भी निकल आई। सो ये आपकी एक्सपोजर है, ये आपकी वल्नरेबिलिटी असेसमेंट है। देन वी गो टू कैपेसिटी असेसमेंट, दीज आर जिनकी कैपेसिटीज कम है, क्योंकि ये पॉजिटिव ओरिएंटेड ट्रेंड है, इसमें हम ये देखते हैं।
तो क्या होगा, अब मैंने एक्सपोजर सेंसिटिविटी इन सबको, मैं इन लोगों की अगर मल्टीप्लाई करूंगा वैल्यूज तो मेरे पास रिस्क असेसमेंट भी आ सकती है। सो मैं आइडेंटिफिकेशन कर रहा हूँ। इसी तरह अगर शहर लेवल पर आपके पास डाटा है, कॉम्प्रीहेंसिव डाटा सेट मौजूद है, स्पेशली अगर सेंसस से डाटा रिलीज होता है, देन आई कैन आइडेंटिफाई विच पीपल आर मोर वल्नरेबल, और अगर इन केस ऑफ अ डिजास्टर किन लोगों को टारगेट किया जाए फॉर रेस्क्यू एंड रिलीफ इफ वी हैव द डेटा। ओके, सो दिस इज रिस्क। उसमें चले ये रिस्क असेसमेंट निकले जो मैंने हैजर्ड वल्नरेबिलिटीज, हैजर्ड एक्सपोजर सेंसिटिविटी कैपेसिटी निकाली है, उनको जब कैलकुलेट किया तो आई हैव आइडेंटिफाइड दे आर 28% पीपल, 5.7 एंड 41% हियर। अब अगर आप नोट करें सियालकोट की, यहाँ हाई रिस्क लोग बहुत कम आया। सो मैं इसको किस तरह देख सकता हूँ कि चले इसमें क्या था, क्योंकि इसमें कैपेसिटी ज्यादा है सियालकोट की, कैपेसिटी ज्यादा होने की वजह से उन्होंने ओवरऑल रिस्क कम हो गया सियालकोट में। सो दिस इज हाउ यू ट्राई टू फाइंड आउट डिफरेंट पीपल हु आर एट हाई रिस्क। सो अगर मैंने कैपेसिटी बढ़ानी है तो मैं इन लोगों को टारगेट करूंगा जिनकी लो कैपेसिटी था, इनको मैं सर ये आपने कैपेसिटी असेसमेंट जो थी, आपने डाटा आपके पास आपने निकाला था या आपने इन्फर किया था जो पीछे आपका जी सवाल पूरा करें सर, आप पीछे एक सेकंड जाते हैं स्लाइड में, सॉरी जी। यस, इसमें जैसे अब आपकी वल्नरेबिलिटी असेसमेंट थी, यू प्रोबब्ली हैड दिस डाटा एंड फिर उसके आगे आपने उससे जो था वो कैलकुलेशंस की, बट जो आपकी कैपेसिटी असेसमेंट थी आपने वाज इट आल्सो कैलकुलेटेड और वाज इट इन्फर्ड फ्रॉम द अबव डाटा? नहीं, ये सेपरेट कैलकुलेटरी थी। जो आप इंडिकेटर वल्नरेबिलिटी में यूज कर रहे हैं वो कैपेसिटी में यूज नहीं कर सकते क्योंकि आप एक डाटा को डुप्लीकेट इस्तेमाल कर रहे हैं, तो कैपेसिटी के इंडिकेटर अलग थे, वल्नरेबिलिटी के इंडिकेटर अलग थे। ओके, सो जो हमारी अंडरस्टैंडिंग है, इट्स एन इन्फेरेंस फ्रॉम द डाटा, राइट? नहीं, लाइक मैंने आपसे मल्टीपल, अगर वल्नरेबिलिटी का आप लेक्चर रिकॉल करें उसमें मैंने आपको बताया था कैपेसिटी के इंडिकेटर्स, रिमेम्बर एक्सपोजर वल्नरेबिलिटी सेंसिटिविटी के इंडिकेटर्स लगाए बताए थे मैंने आपको वल्नरेबिलिटी के लेक्चर में। ये वही वही इंडिकेटर्स को बना के यूज करते हुए ये वैल्यूज निकाली गई है रिस्क असेसमेंट के लिए। यस सर, सही है, लेकिन जो हमने ये अभी किया कि इससे हमें ये पता चलता है, उससे हमें ये पता चलता है, दिस इज एन इन्फेरेंस, राइट? ओके चले, अब हाँ ये ठीक है, चले इसमें आप कह सकते हैं कि हमने जो ये जो एस्टिमेशन की है इसमें ऑफकोर्स एरर ऑफ चांस एग्जिस्ट करेगा, ठीक है, लेकिन ऑफकोर्स इससे भी इस डेटा से हम इन्फ्रेंस ड्रॉ करेंगे कि ओके ये 4.3 लोग हैं, 31% ये लोग हैं, इनको इन 31% को मैं अप्रोच करूंगा, उनको चेक करूंगा कि लाइक कैपेसिटी में ये चीज क्या लैक कर रहे हैं, उनको फिर टारगेटेड उस तरह की कैपेसिटी की लेट से कस्टमाइज्ड कैपेसिटीज की ट्रेनिंग दूंगा या उनको रिसोर्सेज दूंगा टू इंक्रीज देयर कैपेसिटी। सो वो वेन आप ये तो हम ओवरऑल इन्फ्रेंस तो आप कह रही है सही कह रही है ड्रॉ कर रहे हैं, लेकिन हमें जब एग्जैक्टली हम डिजास्टर रिडक्शन पॉलिसीज बनाएंगे, इनिशिएटिव्स लेंगे या स्ट्रेटजीज बनाएंगे, तब मुझे 31% लोगों को जाके देखना पड़ेगा कि इनकी क्या सोशियो इकोनॉमिक प्रोफाइल्स हैं, ये क्यों इतने वल्ले कितने रिस्क पे क्यों है, उसकी हर एक पे डाटा खोलना पड़ेगा बैक एंड पे किस इंडिकेटर में, जिसमें आप फिर रिमेंबर पॉलिसी का हम एनालिसिस कर रहे थे अपने कंपैरेटिव में, उसमें मैंने आइडेंटिफिकेशन की थी कि अच्छा तो इस चीज में ये लैग करते हैं, तो इस तरीके की टारगेटेड कैंपेन्स करनी चाहिए टू इंक्रीज द डेवलपमेंट लेवल। इसी तरह हम उन 31% लोगों को देखेंगे जिनकी कैपेसिटी किस किस जगह कम है, वो इंडिकेटर खोलेंगे बैक एंड पे कैपेसिटी के, हमने 10-15 जो इंडिकेटर्स दिए थे, इन 10-15 में से सबसे लो वैल्यूज किस कैपेसिटी के इंडिकेटर्स की है, लेट्स से इंश्योरेंस की कैपेसिटी सब में लो है, तो मैं फिर 31% में जाके लोगों को आपको मैं इंश्योरेंस के ऑप्शन देता हूँ, आप इंश्योरेंस ऑप्ट करें आपकी कैपेसिटी से बढ़ जाएगी। सो क्लियर साले? यस सर, आई होप यू गॉट द पॉइंट। ओके, रिस्क डिग्री भी आ गई। ओके, जब हम इसको अगर प्लॉट करें इन चारों शहर को, तो आप देखें हैजर्ड वैल्यू मुजफ्फरगढ़ में ज्यादा, एक्सपोजर भी ज्यादा, सेंसिटिविटी बस दरमियानी कह लें उनकी रिलेटिव टू अदर सिटीज,
कैपेसिटी सबसे ज्यादा इस टाइम पे आपको ये सियालकोट की है, कैपेसिटी ज्यादा। तो क्या हुआ है सियालकोट की आप देखें ये आपके रिस्क सबसे कम आ गया सियालकोट का। सो हैजर्ड एक्सपोजर सेंसिटिविटी कैपेसिटी लाइक डिवाइड बाय कैपेसिटी, इसकी कैपेसिटी ज्यादा होगी उसका रिस्क कम होगा। तो ये अगर देखें मुजफ्फरगढ़ का अगर रिस्क ज्यादा है तो प्रॉबेबली क्यों ज्यादा है, क्योंकि उसकी हैजर्ड और एक्सपोजर की वैल्यू बहुत ज्यादा है। राइट, सो दिस इज हाउ लाइक वी जस्ट ग्राफिक ग्राफ से लेट से हम इन्फ्लुएंस ले सकते हैं। इस तरह में अगर उसको प्लॉट करें तो फ्लड रिस्क में मैंने आइडेंटिफाई किया है कौन से क्वार्टाइल वेरी लोअर। ओके, ये वाला 35% इसमें सियालकोट में, सॉरी मैं गलत कर रहा हूँ, सॉरी हाई देख रहे हैं, हाई रिस्क पे कौन से हैं, रावलपिंडी में इतने हैं, सियालकोट में इतने हैं, मुजफ्फरगढ़ में इतने हैं। सो नाउ वी कैन आइडेंटिफाई विच पीपल आर फॉर हाई रिस्क, हाई रिस्क। इसका ये मतलब नहीं है ये मीडियम रिस्क में है, ये लो रिस्क में है, मॉडरेट रिस्क में है, ये भी रिस्क में है, लेकिन सबसे ज्यादा कौन रिस्क में है उनको टारगेटेड करना चाहिए, उनको टारगेट करके उनकी उनको रिस्क रिडक्शन करनी चाहिए। उनको जो चाहिए वो आप पूरी चले शहर में भी लगा दें शायद, और बाकी इनकी भी और रिस्क कम हो जाए बाकियों का भी, लेकिन हमें इनके ऊपर ज्यादा टारगेट करने की जरूरत है। तो यहाँ से असेसमेंट से पता चलता है कि रिस्क इनिशिएटिव सबसे ज्यादा जरूरी कहाँ है, मुजफ्फरगढ़ में, इन रिलेटिव टू इन कंपेरेटिवली इन तीनों शहरों में सबसे ज्यादा काम करने की कहाँ जरूरत है, मुजफ्फरगढ़। One more thing. यहां हमने बात किया disaster, findings for disaster risk reduction. क्योंकि risk की जब बात करते हैं तो हम आमतौर पर disaster risk की बात करते हैं, disaster risk. जबकि vulnerability की बात करें अगर हम climate change के ऊपर बात करते हैं, उसको कहते हैं vulnerability, बताएं मुझे। अब vulnerability देखें, पिंडी की vulnerability ज्यादा थी, इसकी सियालकोट की vulnerability कम है, मुजफ्फरगढ़ की vulnerability कम है, लेकिन इसको अगर कंपेयर करें इसके साथ रिस्क के साथ, तो मुजफ्फरगढ़ की आपके ख्याल में इतनी ज्यादा रिस्क क्यों है, वल्नरेबिलिटी तो उसकी कम थी, रावलपिंडी की वल्नरेबिलिटी ज्यादा है मुजफ्फरगढ़ से, लेकिन ओवरऑल रिस्क में मुजफ्फरगढ़ की रिस्क ज्यादा है, रावलपिंडी का कम है, क्यों है, क्या वजह? एनीवन असिस्ट, कुड यू रिपीट द क्वेश्चन? ओके, माय क्वेश्चन इज बेसिकली risk of Muzaffargarh, like if you're comparatively looking at it, Rawalpindi is more vulnerable as compared to Muzaffargarh, but risk-wise, Muzaffargarh is more at risk as compared to Rawalpindi. What could be the problem behind it? How can it happen? कि vulnerability तो Muzaffargarh की कम आ रही है, लेकिन risk ज़्यादा आ रहा है, क्यों आ रहा है ज़्यादा? Yes, Mariam, anyone? समझ आपने भी हाथ खड़ा किया था। सर कैपेसिटी, कैपेसिटी तो वल्नरेबिलिटी के अंदर इंक्लूड कर दी, क्योंकि कैपेसिटी इंक्लूड कर गई तो सियालकोट की देखें कितनी कम वल्नरेबिलिटी आई है, कैपेसिटी उसकी बहुत ज्यादा थी। यस खुशबख्त सर, रावलपिंडी में सर कॉम्पैक्टनेस और डेंसिटी की वजह से सर। ओके, एनीवन एल्स? टेक अ गेस, anyone? रिस्क इसलिए ज्यादा है मुजफ्फरगढ़ का क्योंकि हैजर्ड वैल्यू है, वल्नरेबिलिटीज अगर रिस्क कैसे कैलकुलेट होता है, हैजर्ड मल्टीप्लाई बाय वल्नरेबिलिटी, तो जब वल्नरेबिलिटी कम है यही ना, तो हैजर्ड की वैल्यू बेसिकली बात कर रहा हूँ, फ्लड हैजर्ड इतना ज्यादा था मुजफ्फरगढ़ में और रावलपिंडी में फ्लड हैजर्ड कम था, जिसकी वजह से ओवरऑल रिस्क मुजफ्फरगढ़ का ज्यादा है, रावलपिंडी का कम है। सो इससे ये चीज पता चलती है। समझ आया कि नहीं, अभी भी समझ आया? एनीवन? समझ आ गया, इट वाज क्वाइट सिंपल एंड टू द पॉइंट। सो आई वाज गोइंग टू से दैट बट आपने पहले कह दिया। चलो ठीक है, तो बाकी अगर स्टूडेंट को नहीं समझ, मैं आई वाज एक्सपेक्टिंग कि ये पूरा डिजास्टर रिडक्शन का कोर्स इस चीज के इन्वॉल्व कर रहा है, तो अगर आपको ये चीज समझ नहीं आ रही है, आपने फिर कोर्स से क्या सीखा?
Okay. So, do you want to take a break or just continue with the next lecture? सर हमारे कितने लेक्चर्स रहते हैं इसके लास्ट लेक्चर है ये इसके बाद ये अब लास्ट लेक्चर कोर्स का सर फिर कंप्लीट कर ही लेते हैं आज ओके लेट्स आई विल स्टॉप द रिकॉर्डिंग एंड देन न्यू रिकॉर्डिंग करता हूं मैं नेक्स्ट लेक्चर के लिए